सो फाइनली मैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आ चुका हूँ जिसमें मैं आप लोगों को देने वाला हूँ 50+ साउंड इफेक्ट्स। तो आई एम सो सॉरी कि मैंने पिछली वीडियो में जो आप लोगों को साउंड इफेक्ट्स दिए थे मैंने उन साउंड इफेक्ट्स के लिए आप लोगों के लिए सिंगल और एक अलहदा लिंक नहीं बनाई थी, लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों को 50+ साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूँ विद इन सिंगल लिंक, जो कि आप लोग एक क्लिक के साथ डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें ये वाला साउंड इफेक्ट भी शामिल है। तो यार मैं इस चैनल का नेम चेंज करके डॉक्टर प्राइम रखने वाला हूँ। तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लो, क्योंकि इस चैनल पे आप लोगों को बहुत मज़ेदार और फनी कंटेंट आपको मिलता ही रहेगा। और आप कमेंट करके बताओ कि आप लोगों को किस टॉपिक की वीडियो चाहिए, मैं आप लोगों के लिए ज़रूर आप लोगों के लिए उस टॉपिक की वीडियो बनाऊँगा। सो यार आप लोगों ने पिछले वीडियो में जो आप लोगों ने मुझे सपोर्ट देखा है ना यार, मेरा दिल अंदर से खुश होने का कोई ठिकाना नहीं, समझ रहे हो? नहीं, खुशी से मतलब भर गया, मेरा दिल भर गया। और थैंक्स फॉर वॉचिंग, क्योंकि वीडियो ख़त्म हो गई है और मुझे पता है कोई यहाँ तक वीडियो नहीं देख रहा होगा, क्योंकि आप सब लोग अपना मतलब पूरा करके निकल जाते हो। बस लव यू यार, ऑल लव यू।